ये लड़का इस जादुई सुराख के अंदर घुसकर पेट्रोल पंप से 1500 का पेट्रोल चुरा लेता है। फिर ये लड़का कहता है, मैं अपनी गर्लफ्रेंड को घुमाने लेकर जा रहा हूँ और मैं जब तक ना आऊँ तब तक इस जादुई सुराख के साथ छेड़छाड़ मत करना। इतना कहकर लड़का वहाँ से चला जाता है। फिर ये आदमी अपने दोस्त को फोन करके बुलाता है। ये आदमी इन दोनों को जादुई सुराख के बारे में बताता है, लेकिन इन दोनों को यकीन नहीं होता। ये लड़का कहता है, अगर ऐसी बात है तो आईफोन चुरा कर लाओ। ये आदमी जादुई सुराख के अंदर घुसकर आईफोन चुरा लाता है। फिर ये लड़का कहता है, भाई मुझे भूख लगी है, चिकन चुरा कर लाओ। फिर आगे जो हुआ उसे देखने से पहले प्रभु का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आदमी जादुई सुराख के अंदर घुसकर चिकन चुरा लाता है। ये लड़का कहता है, भाई बस चिकन चुराए हो, रोटी भी चुरा लाओ। जब ये आदमी जादुई सुराख से रोटी चुराने जाता है तो ये दोनों इस आदमी को पकड़कर बहुत मारते हैं।